जय जोहार संगी हो। आज हम आए हैं कसडोल में के सीत बाबा के झरना देखे। तो ये तरफ झरना है, ये दे मोसंगवारी है, ये दे गार्ड खड़े है ये दे आइसक्रीम वाला है दिखा थे। ये दे नानकुन होटल, ये झरना क्या, ये दे नवल, ये दे लक्ष्य और वो दे चढ़ के देखे के उमा चढ़ के देखाबो। ये दे नीचे में हवन, ये दे थोड़ा नाश्ता करत हन, ये दे सब जन, ये दे पानी सिर आगे ये हाथ धोआ थे, ये दे जा थे अभी मैं चढ़बो, अभी मजा आएगा ना। चढ़ा थन, ये दे पहला स्टेशन आगे, ये दे दूसरा स्टेशन में चढ़ा थन, ये दे लास्ट स्टेशन आगे। ई मेले दिखते झरना साफ, ये दे देखा। क्या बात है सर, क्या बात है सर। दे संगी हो लोगन मन के भीड़ और जगह देख के हो जाते हैं तीर। ये दे झरना अब बिल्कुल रहना थोड़ा डरना। ये दे टूरा के चप्पल गंवा गए, अब पुलिस वाला आगे। ये दे आइसक्रीम वाला, ये दे जात हन रुका रुका देखाबो। ये दे मुड़ गए और नीचे जाए लागी भाई हो। ये दे मोरसंगवारी पिछवा गए, ये उतरे नहीं सकते, चढ़े कैसे सखी। ये दे एक घाव मोड़ आगे संगी हो और उतरे लागत है। ये दे थोकन दिखा थे और ये दे पूरा देखा। ये हरे सिद्ध खोल के झरना जब नीचे लोगन मन बड़ मजा ले लेके नहावा थावे। दादा ए देखा विकराल रूप हमर सिद्ध खोल के झरना दिखा थे संगी हो। हो नहाने वाला मन का रिक्स लेके नहाते भैया। देख तो ये देख कितना मजा आता है। नहीं लगा है पूरा एसी है भाई, एसी दे देगा तो पकड़ा ना।